दरअसल बात यह है कि यारो मैं कोई शायर नहीं हूँ। वो तो मोहब्बत हो गई थी, वरना वरना उम्र ही कहाँ है शायरी करने की है। कभी कभी इस दर्द से गुजरो तो मालूम हो तुमको कि यारो जुदाई वो बीमारी है जो इस दिल का खून पीती है। हम कोई शायर नहीं।